खजूर को गर्म दूध में रात को भिगो के सुबह नाश्ते में पीने से शरीर की कमजोरी दूर होती है। इससे आपकी मांसपेशियों में ताकत आती है और मसल्स ग्रोथ होती है। इससे शरीर में ताकत आती है और आपका शरीर मजबूत बनता है। और दुनिया का कोई विटामिन ऐसा नहीं है जो खजूर में ना हो। इसके सेवन से शरीर में खून की कमी पूरी होती है और एनीमिया जैसी बीमारी से छुटकारा मिलता है। शरीर को लोहे जैसा मजबूत बनाना चाहते हो तो ये करो 5 खजूर, 2 अंजीर, 20 मुनक्के और 8 बादाम लेकर खजूर को छोड़कर बाकी सभी को रात भर पानी में भिगो दें। सुबह बादाम से छिलका उतारकर 1 गिलास दूध के साथ इन सभी का मिल्क शेक बनाकर सेवन करने से शारीरिक और मानसिक कमजोरी दूर होती है और आप दिन भर एनर्जेटिक बने रहते हैं तथा शरीर से आयरन की कमी करे दूर और हड्डियों को